Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear students, we are back with lecture number 19. I am Asif Munir, teaching you CSC 271 database systems. Let's have a summary of previous lecture, what we covered in our previous lecture. We started our discussion regarding the development life cycle of the database system, and we started our discussion that what are different phases of a system development life cycle if we are specifically talking about the database system. And there were number of phases that were additional if we were developing a database system. And we started with the phases database planning. We discussed that we need to start with the database project, and once an organization thinks that he needs to develop, that organization needs to develop a database system, then this phase begins. And then we saw that how mission statement and mission objectives are defined, and certain other activities that are performed in this particular phase. Then we discussed about system definition. That is another phase where we define the scope and the boundary of our database project, what will be included and what are basically what kind of information will be available in our database project. Then formally we started with collecting the information regarding the system or the organization about which we want to basically develop this database project. And we were in the process of discussing this particular phase, but in last lecture we ended before the approaches that can be used for basically requirements collection and analysis. So we will start exactly from where we left in the last lecture, and we will see that how these phases basically depend on each other, and how the output of one phase is basically acts as an input to the next phase. And as I discussed in my previous lecture, if the first phase or the an input phase that is acting as an input to another phase, if it is not performed properly, then the next phase will be affected, and definitely the this will propagate to the next phases. So you have to be careful that you work properly in each phase, and you work accordingly according to the recommendations that are basically provided in this development life cycle. And if you follow this standard or this approach, then hopefully you will be able to successfully come up with a product that will be according to the user requirements. Let's start with today's lecture. As we were discussing about that the requirement collection and analysis phase, that we need to decide what kind of views will be there, how many different users groups will be there in our system or database systems. So there might be multiple views, as I discussed in my previous lecture, that there might be different groups involved for which we need to define the views, and those different groups will be requiring different data from the different tables, and maybe some would be having data from multiple tables, and so on. So there could be a diverse number of views for particular users that are basically present in that organization. So whenever we have multiple user views, then we can use different approaches
to basically requirements for the requirements collection and analysis. And these approaches will help us to collect the requirements, and then we can analyze those requirements, and then we can decide whether these requirements are according to that specific organization or specific user. So these approaches are a centralized approach. We have a view integration approach, and we can use an hybrid technique that combines these both approaches. We can use the combination of both approaches, whether it is centralized or view integration approach. So we will discuss how these approaches differ from each other. If we talk about centralized approach, centralized approach works in a way that requirements for each user view are merged into a single set of requirements. So if suppose you have different views, so you merge all the requirements of those views into a single set of requirements. And when you have that single set, then you can develop a data model that will be basically representing all user views during the database design stage. Definitely keep in mind that the requirements that you are collecting in this phase, basically they will act as an input for the design phase, and we will discuss that design phase further splits into three different phases, and we will discuss these things in some time. But right now you need to understand, Kiji, whenever you are collecting information about the organization जिसके लिए आप अपना जो है वो ये डेटाबेस सिस्टम डेवलप कर रहे हैं, तो यू नीड टू हैव एक्यूरेट इंफॉर्मेशन अबाउट दैट पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन. तो जब तक आपके पास उनकी तमाम इंफॉर्मेशन एक्यूरेट और कंसिस्टेंट वे में मौजूद नहीं है, यू विल नॉट बी एबल टू डेवलप अ सिस्टम, बिकॉज यही रिक्वायरमेंट्स हैं जिनके ऊपर आपका जो डिज़ाइन होगा वो डिपेंड कर रहा होगा. सो इफ़ यू मिस्ड सम ग्रुप्स, कि जी आपने कोई यूजर ग्रुप मिस कर दिया, आपने उनके एक्टिविटीज़ को वो देखा ही नहीं कि वो भी उसमें मौजूद हैं, तो देन द डिज़ाइन विल नॉट डेफिनेटली consist of those components, जो वो वाले user views है या user groups हैं वो नहीं होगा. जब design में वो चीज़ें नहीं होंगी, तो definitely जब आप अगले चीज़ों में उसको implement करोगे और एक system develop करोगे, application programs बनाओगे, तो वो user groups जो हैं वो उनका तो आप उनके लिए तो आप कोई facility provide ही नहीं कर रहे, तो फिर जो है definitely at the end फिर आपको problem आएगा कि उस user group को आपने जो है वो मिस कर दिया है. तो यू शुड अवॉइड दिस, और हम इसके ऊपर बात करेंगे कि जो हमारे ये शुरू के फेजेस हैं, जो अर्ली स्टेजेस हैं डेवलपमेंट लाइफ साइकिल की, यू शुड स्पेंड अ लॉट ऑफ एनर्जी इन टर्म्स ऑफ बोथ टाइम एंड मनी और रिसोर्सेज, कि जी आप एक्यूरेट जो है और कोई आपका जो है वो पोर्शन मिस ना हो जाए, कोई यूज़र ग्रुप मिस ना हो जाए, कोई रिक्वायरमेंट्स जो है वो मिस ना हो जाए, और आप वो सारी चीज़ें कलेक्ट करें, ताकि अगर वो आपकी रिक्वायरमेंट्स प्रॉपरली कलेक्ट हो जाती हैं, आप उनको एनालाइज कर लेते हो कि यू आर कवरिंग ऑल द यूज़र व्यूज़ ऑफ दैट पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन, तो देन इट वुड बी वेरी नाइस. फिर आपका डिज़ाइन प्रॉपरली बनेगा, और डिज़ाइन के ऊपर जो इम्प्लीमेंटेशन होगी एंड सो ऑन. तो यू शुड बी वेरी क्लियर. अब हम बात कर रहे हैं चूंकि सेंट्रलाइज्ड अप्रोच की. सेंट्रलाइज्ड अप्रोच यही है जी, सपोज मैं आपको भी एक एग्जांपल दिखाता हूँ, इट वुड बी वेरी क्लियर कि जी आपको सेंट्रलाइज्ड अप्रोच ये है कि आपके पास सपोज इस तरह, ये अपनी स्लाइड पे देख सकते हैं इस डायग्राम को, अगर आप देखें कि सपोज यू हैव थ्री डिफरेंट व्यूज, आपको आपने जो है आइडेंटिफाई किए कि देर आर थ्री डिफरेंट यूजर व्यूज दैट आर बेसिकली इन्वॉल्व इन दिस डेटाबेस सिस्टम. सपोज राइट नाउ मतलब जी यही तीन व्यूज़ हैं, आपने उन यूज़र व्यू वन की रिक्वायरमेंट्स कलेक्ट की, आपने यूज़र व्यू टू की रिक्वायरमेंट्स कलेक्ट की, आपने यूज़र व्यू थ्री की रिक्वायरमेंट्स कलेक्ट की. जब आपने ये रिक्वायरमेंट्स कलेक्ट कर ली, देन यू मर्ज ऑल दीज यूज़र व्यू रिक्वायरमेंट्स इन टू अ सिंगल सेट. आपने इनको कंबाइन करके एक कलेक्टिव जो है वो यूज़र व्यू रिक्वायरमेंट्स बना लिया. एंड कीप इन माइंड दिस
single document should basically represent all the requirements of the whole organization. Means के जितने भी user उस organization के अंदर हैं, उन तमाम की requirements का ये मतलब जो है वो combination होना चाहिए. तो ये ना हो कि मसलन उसमें still अभी कुछ जैसे मैंने discuss किया कि कोई आपके user groups रह ना गए हों. जब आपके तमाम requirements आपने बना लिया set, then you need to basically create a data model, जो कि मैंने आपको बताया कि ये data model जो है definitely वो बनेगा अब किस पे, वो इन्हीं requirements के ऊपर बनेगा. So if requirements are not complete, then the data model will be not complete, or basically that data model will not represent the complete picture of that organization के जो user views हैं उसकी complete picture को represent नहीं करेगा. तो you need to be very clear कि जी अब ये जो यूजर रिक्वायरमेंट्स हैं जो कि आपने रिक्वायरमेंट्स कलेक्शन एंड एनालिसिस फेज में आपने मतलब आपने कलेक्ट करनी है, वो जो है दैट विल एक्ट एज एन इनपुट फॉर द नेक्स्ट फेज. और कीप इन माइंड के तकरीबन हर फेज की दूसरे के साथ इंटरेक्शन है, मतलब आप हर फेज के कुछ आउटपुट्स होंगे कुछ इनपुट्स होंगे. तो हर फेज जो है वो पिछले फेज से कुछ इनपुट ले रहा होगा और अगले फेज मतलब कुछ खुद आउटपुट दे रहा होगा जो कि अगेन दैट विल बी यूज्ड फॉर द नेक्स्ट फेज. तो मतलब इस तरह का तकरीबन जो है वो सिनेरियो होगा. और ये जो ग्लोबल डाटा मॉडल है दैट विल कंसिस्ट ऑफ रिलेशंस, जो भी आपके रिलेशंस हैं डेफिनेटली यू शुड यू वुड हैव आइडेंटिफाइड जो है इसके अंदर आपने यूजर व्यूज के अंदर आपने ये आइडेंटिफाई किए होंगे. यू हैव टू डिसाइड अबाउट द डाटा डिक्शनरी एंड द अदर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंटेशन दैट इज नेसेसरी फॉर दैट न्यू डेटाबेस सिस्टम. सो अब ये डॉक्यूमेंटेशन सारी प्लस एक ईआर मॉडल जो है दैट विल बेसिकली कंप्राइज एंड ऑफ दिस एंड दिस विल बी कॉल्ड अ ग्लोबल डाटा मॉडल. और देन डेफिनेटली फिर इस ग्लोबल डाटा मॉडल को आप फिर कैसे कन्वर्ट करोगे, आगे इम्प्लीमेंटेशन इसकी कैसे करोगे, ये चीज़ें हम आगे जाके डिस्कस करेंगे. लेकिन आई होप कि यू हैव अ क्लियर अंडरस्टैंडिंग कि जी आपने सपोज आइडेंटिफाई कर लिया कि तीन यूज़र व्यूज़ हैं, आपने उन तीन यूज़र व्यूज़ की रिक्वायरमेंट्स कलेक्ट की, उनको कलेक्ट करने के बाद आपने उनको मर्ज कर दिया एक डॉक्यूमेंट के अंदर, और फिर उस डॉक्यूमेंट को हम यूज़ करेंगे डेटाबेस डिज़ाइन फेज के अंदर और उसकी मदद से ग्लोबल डाटा मॉडल जो है हम डेवलप करेंगे. एंड देन दैट ग्लोबल डाटा मॉडल विल बी यूज्ड फॉर इम्प्लीमेंटेशन और उसको हम कंप्यूटराइज्ड एक डाटाबेस सिस्टम में कैसे जो है वो कन्वर्ट करेंगे, ये चीज़ें हम फर्दर आगे जाके देखेंगे. जो व्यू इंटीग्रेशन अप्रोच है ये थोड़ी सी डिफरेंट है. सेंट्रलाइज्ड में चूंकि सिंगल लिस्ट बन जाती है रिक्वायरमेंट्स की, तो व्यू इंटीग्रेशन में ये है कि हम देखेंगे कि ये थोड़ी सी डिफर करती है उसके मुकाबले में. सो इफ वी वांट टू डिफाइन कि जी रिक्वायरमेंट्स फॉर ईच यूजर व्यू रिमेन्स एज सेपरेट लिस्ट, कि हर यूजर व्यू का अलग से हम जो है वो डाटा मॉडल बनाएंगे, ठीक है, और फिर डाटा मॉडल्स को कंबाइन करके हम जो है ग्लोबल डाटा मॉडल जो है हम बना देंगे. सो डाटा मॉडल्स रिप्रेजेंटिंग ईच यूजर व्यू आर क्रिएटेड एंड देन मर्ज्ड लेटर ड्यूरिंग द डेटाबेस डिजाइन स्टेज. सो देयर इज अ डिफरेंस कि उधर सिर्फ रिक्वायरमेंट्स कलेक्शन थी इंडिविजुअल यूजर व्यूज की और फिर हमने उन रिक्वायरमेंट्स को ही कंबाइन कर लिया, एक सेट बना लिया, और उस डॉक्यूमेंट की मदद से हमने फिर क्या कर दिया, हमने ग्लोबल डाटा मॉडल डेवलप कर लिया या क्रिएट कर लिया. लेकिन जो आपकी व्यू इंटीग्रेशन अप्रोच है इसमें हम क्या करेंगे, हर यूजर व्यू का अलग हम एक डाटा मॉडल बनाएंगे विच विल बी कॉल्ड अ लोकल डाटा मॉडल, और फिर हर यूजर ग्रुप का जब एक लोकल डाटा मॉडल होगा तो बाद में डिज़ाइन फेज के ऊपर जाके हम उसको जो है वो कंबाइन कर लेंगे तमाम लोकल डाटा मॉडल्स को एंड दैट विल रिजल्ट इन अ ग्लोबल डाटा मॉडल एंड देन दैट ग्लोबल डाटा मॉडल विल बी यूज्ड इन जो है डिज़ाइन स्टेज, और उसमें उसके थ्रू हम जो है वो जो डॉक्यूमेंटेशन है उसमें या जो भी उसकी रिक्वायरमेंट्स है डिज़ाइन स्टेज की वो फिर हम क्रिएट कर लेंगे. सो यू नीड टू नो द डिफरेंस बिटवीन द लोकल एंड ग्लोबल डाटा मॉडल. द डाटा मॉडल रिप्रेजेंटिंग सिंगल यूजर व्यू, जब किसी एक यूज़र ग्रुप या एक यूज़र की बात हम कर रहे हैं और उसके हवाले से जो डाटा मॉडल हम क्रिएट करते हैं दैट इज़ कॉल्ड अ लोकल डाटा मॉडल. और कीप इन माइंड ईच मॉडल इंक्लूड्स डायग्राम्स एंड डॉक्यूमेंटेशन डिस्क्राइबिंग रिक्वायरमेंट्स फॉर वन और मोर बट नॉट ऑल यूज़र व्यूज़ ऑफ द डाटाबेस. के एक लोकल डाटा मॉडल जो है दैट विल इंक्लूड
एनी काइंड ऑफ डायग्राम्स मे बी जो कि उस मॉडल को रिप्रेजेंट करने के लिए, मोस्ट प्रॉब्ली वी विल बी डीलिंग विद एंटिटी रिलेशनशिप डायग्राम्स जो कि हम इस कोर्स में पढ़ेंगे भी. इसके अलावा भी यूएमएल की डायग्राम्स हो सकती हैं एंड सो ऑन, मतलब मल्टीपल जो जो आपके आपके रिप्रेजेंटेशन के टेक्निक्स हैं उनको आप किसी को भी यूज़ कर सकते हो. लेकिन वंस यू हैव लोकल डाटा मॉडल्स फॉर ईच यूज़र ग्रुप, देन दीज लोकल डाटा मॉडल्स कैन बी मर्ज्ड इनटू अ सिंगल वन टू प्रोड्यूस अ ग्लोबल डाटा मॉडल. एंड कीप इन माइंड बाय ग्लोबल डाटा मॉडल वी मीन दैट दिस डाटा मॉडल विल बी रिप्रेजेंटिंग ऑल यूज़र व्यूज ऑफ दैट पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के, तमाम उस ऑर्गेनाइजेशन के जो यूज़र्स हैं उन सब की जो है वो इन्फॉर्मेशन ये डाटा मॉडल जो है वो कंटेन कर रहा होगा. और जैसे मैंने बताया कि इफ़ इट इज़ नॉट कम्प्लीट देन यू कैन इमेजिन कि जी इफ़ योर डाटा मॉडल इज़ नॉट कम्प्लीट देन योर डिज़ाइन विल नॉट बी कम्प्लीटेड. और डिज़ाइन जब कम्प्लीट नहीं है तो आगे फर्दर उसकी इम्प्लीमेंटेशन, तो मतलब ये जो आपकी वीकनेस है ये आगे जाती जाएगी और जो आपका फाइनल प्रोडक्ट होगा, जो आपका डेटाबेस सिस्टम होगा, जो आपकी एप्लीकेशंस होगी, दे विल नॉट बी कंप्लीट. क्यों? क्योंकि वो तमाम यूजर्स को जो है वो जो है रिप्रेजेंट नहीं कर रहे होंगे. तो जब कोई भी एक ऐसा सिस्टम जब आपने बना दिया एंड यू मिस्ड आउट सर्टेन यूजर्स, देन हाउ दे विल परफॉर्म देयर जॉब, बेसिकली जो उनकी रूटीन वर्क है, जो एक्टिविटीज वो परफॉर्म करते हैं, देन हाउ यूजिंग दिस न्यू डाटाबेस सिस्टम्स दे विल बी एबल टू बेसिकली परफॉर्म देयर रूटीन जॉब्स. सो आप इमेजिन कर सकते हैं कि व्हाट कुड बी द इम्पैक्ट ऑफ सच सिनेरियो. व्यू इंटीग्रेशन अप्रोच को अगर आप ज़रा अपने डायग्राम्स पे देखें, इस डायग्राम से आपको क्लियर हो जाएगा. वी हैव यूज़र व्यू वन, उसके लिए हमने रिक्वायरमेंट्स का वो जो कलेक्शन है वो सारी की इन द फॉर्म ऑफ डॉक्यूमेंटेशन, एंड देन बेस्ड अपॉन दैट रिक्वायरमेंट्स वी क्रिएटेड द लोकल डाटा मॉडल फॉर दैट यूज़र व्यू एंड वी क्रिएटेड एन एंटिटी रिलेशनशिप, मतलब मॉडल आपने उसका भी क्रिएट कर लिया, प्लस जो डॉक्यूमेंटेशन है ठीक है वो भी रख ली. इसी तरह आप यूज़र व्यू टू को भी क्रिएट कर देते हो और उसके लिए लोकल डाटा मॉडल बना दिया और इसी तरह यूज़र व्यू थ्री के लिए. लेकिन इन द डिज़ाइन स्टेज व्हाट यू डू, यू बेसिकली कंबाइन दीज लोकल डाटा मॉडल्स एंड यू प्रोड्यूस अ ग्लोबल डाटा मॉडल. एंड अगेन इफ़ यू लुक एट दिस डायग्राम क्लोजली यू वुड कम अक्रॉस के जी अब आपका देखें कि ये जो ग्लोबल डाटा मॉडल है दैट इज रिप्रेजेंटिंग ऑल दी लोकल डाटा मॉडल्स. और मतलब वी एज्यूम के जी दीज लोकल डाटा मॉडल आर बेसिकली डीलिंग और specifying each user group that is in that particular organization. तो फिर आप इस global data model को आप construct करोगे database design के अंदर and then you can convert it into a database system. हम आगे जाके इसके ऊपर बात करेंगे. तो so ये दो जो approaches हैं जो आप use कर सकते हो, और मतलब ये depend करता है. अब मसलन इसका भी ये है कि अगर फ़र्ज करें कि अगर आपका डाटाबेस कम्प्लेक्स नहीं है ठीक है, तो देन मे बी सेंट्रलाइज्ड अप्रोच कुड बी यूज़फुल. क्यों? क्योंकि उसमें कम्प्लेक्सिटी नहीं है, आप इंडिविजुअल यूज़र रिक्वायरमेंट्स आपने कलेक्ट की और फिर उनको सिंगल सेट में कन्वर्ट कर लिया रिक्वायरमेंट्स को, एंड देन यू कन्वर्टेड दोज रिक्वायरमेंट्स इनटू ईआर मॉडल, और फिर उसके जो है मज़ीद जो वो डिज़ाइन स्टेज में जाके उसके साथ जो भी रिलेटेड जो चीज़ें जो कि ग्लोबल डाटा मॉडल में होनी चाहिए ठीक है. लेकिन जस्ट इमेजिन इफ यू हैव अ कम्प्लेक्स डेटाबेस सिस्टम जो कि बहुत ज़्यादा उसमें यूज़र ग्रुप्स हैं एंड इट्स अ ह्यूज सिस्टम, देन दिस सेंट्रलाइज्ड अप्रोच वुड नॉट बी यूजफुल. सो व्हाट यू कैन डू, यू कैन डिवाइड योर कम्प्लेक्स टास्क इनटू स्मॉल मैनेजेबल कंपोनेंट्स, एंड बाय फोकसिंग ऑन दोज इंडिविजुअल कंपोनेंट्स व्हाट यू कैन डू, यू कैन कम अप विद इंडिविजुअल लोकल मॉडल्स फॉर ईच यूज़र ग्रुप, एंड इट वुड मेक योर दिस कम्प्लेक्स सिस्टम वेरी ईजी बाय फोकसिंग ऑन द इंडिविजुअल यूज़र ग्रुप्स एंड देन क्रिएटिंग अ लॉजिक लोकल डाटा मॉडल फॉर दैट. एंड देन वेन यू हैव क्रिएटेड ऑल द लोकल डाटा मॉडल्स, देन इट विल नॉट बी डिफिकल्ट एट ऑल
you just have to merge all those local data models and then combine those local data models into a single global data model. So this approach, view integration approach, is helpful in situations where you have a very complex database systems and you are basically dealing with an organization that have diverse number of user groups and so on. So these both approaches could be used. And the third one, of course, that approach is the combination of both centralized plus view integration approach. So maybe in some situations, what you can do, suppose you haven't identified certain user groups and it's a complex system, but for certain user groups, maybe user view 1 and user view 2, you find that these are not too complex. So what you do, you collect the requirements of both these user groups and then you merge them into a single requirement document, and based upon those user requirements you create a model for those two views. And likewise, you can concentrate on user view 3, which is a complex one, user view 4, and finally then you can merge all these three. First of all, what you did, you defined user view 1 and user view 2 requirements, but you found it not too complex. So what you did, कि जी आपने उसके ऊपर सेंट्रलाइज्ड अप्रोच लगा दिया, आपने डायरेक्ट उससे एक ग्लोबल डाटा मॉडल, मतलब उन दोनों को कंबाइन करके बना लिया, लेकिन आपने जो यूजर व्यू 3 है और यूजर व्यू 4 है उसके आपने इंडिविजुअल लोकल मॉडल ही बनाए, तो मतलब वो जो पिछला भी सेंट्रलाइज्ड को आपने यूज करते हुए बनाया था होगा तो स्टिल वो भी लोकल डाटा मॉडल, लेकिन फिर फाइनली आप उन सारे जो है मॉडल्स को फिर कंबाइन करके आप एक ग्लोबल डाटा मॉडल बनाएंगे जो कि तमाम आपकी ऑर्गेनाइजेशन को रिप्रेजेंट कर रहा होगा. तो आई hope ke it's enough for the requirements collection and analysis phase. Matlab isme aap samajhne ki baat ye hai ki jis organization ke bare mein bhi aap database system bana rahe hain, you need to collect all the requirements for each user group. Ke ji कौन कौन लोग होंगे जो इस सिस्टम को यूज़ करेंगे, वो किस किस्म की एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते हैं, कौन कौन से डाटा के साथ वो मैनिपुलेशन करते हैं, एक्सेस करते हैं एंड सो ऑन. सो यू नीड टू गेट ऑल द इंफॉर्मेशन ताकि कोई भी किसी किस्म की एम्बिगुइटी ना हो, किस किस्म की उनकी जॉब एक्टिविटीज़ हैं एंड सो ऑन, ताकि वो जो डेटाबेस हो वो उनकी फिर तमाम जॉब एक्टिविटीज़ को सपोर्ट कर सके. जो नेक्स्ट हमारा फेज़ है, दैट इज़ डेटाबेस डिज़ाइन, एंड दैट इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट एक्टिविटी. लेकिन कीप इन माइंड, एज आई डिस्कस्ड अर्लियर, कि जी अगर आपका रिक्वायरमेंट्स कलेक्शन एंड एनालिसिस का आउटपुट सही नहीं है तो दिस आउटपुट विल बी यूज इन डेटाबेस डिज़ाइन. क्यों? क्योंकि उसी की बेस के ऊपर आप डिज़ाइन बनाओगे तो डिज़ाइन फिर जो है आपका सही नहीं बनेगा. तो डिज़ाइन जब सही नहीं बनेगा तो जो अगला उसका स्टेप है वो सही नहीं होगा एंड सो ऑन. जैसे मैंने बताया कि इसका जो इम्पैक्ट है, दैट ट्रिकल्स टू द लेटर स्टेजेस ऑफ द फेजेस, के मतलब जो भी आपके डेवलपमेंट लाइफ साइकिल के फेजेस हैं, तो यू शुड बी वेरी केयरफुल कि इफ़ देर इज़ वीकनेस इन अर्ली स्टेजेस ऑफ द डेवलपमेंट लाइफ साइकिल फेज, तो देन दिस विल गो अलॉन्ग टिल द नेक्स्ट फेजेस. सो यू शुड बी वेरी क्लियर अबाउट इट. Okay, let's start with the database design. If we define it, it is the process of creating a design for a database that will support the enterprise mission statement and the mission objectives for the required database system. So the design is just a diagrammatic representation, or maybe in form of a diagram or kind of a model that will again basically be based upon the requirement collection and analysis phase. And as you remember, jo pehle wali aapki jitni bhi cheeze hain unhi ko, matlab jaise mission statement hai, mission objectives hain, unko basically jo hai ye support kare. Or there are different design approaches and we will discuss all these. We have a top down approach, we have bottom up approach, we have inside out, we have mixed approach. So mostly the two approaches that are used, they are top down and bottom up. Lekin hum baakiyon ki bhi baat kar lenge. Ab
टॉप डाउन अप्रोच ये कहती है कि यू स्टार्ट विद द हाई लेवल एंटिटीज, राइट, कि जी आप हाई लेवल एंटिटीज की बात करो कि आपके सिस्टम के अंदर कौन सी हाई लेवल एंटिटीज होंगी. आई मे बी एंटिटी की मे बी हमने पहले शायद डिफाइन उसको किया या नहीं, लेकिन एंटिटी को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं. एंटिटी इज एनी थिंग, इट कुड बी अ पर्सन, इट कुड बी अ प्लेस, इट कुड बी एनी थिंग, कोई इवेंट, कोई और चीज़ जिसके बारे में हम इंफॉर्मेशन कैप्चर करने में इंटरेस्टेड हैं उस डेटाबेस सिस्टम के हवाले से, या कोई भी, मतलब ये चीज़ हो सकती है, कोई फिजिकल भी हो सकती है और कोई कंसेप्चुअल चीज़ भी हो सकती है. मसलन फ़र्ज़ करें जैसे हम कहें जी कि हम किसी यूनिवर्सिटी के बारे में कोई डेटाबेस डिज़ाइन करने जा रहे हैं, तो जो एंटिटीज़ उसमें इन्वॉल्व हैं हाई लेवल, तो यूनिवर्सिटी के अंदर सबसे जो हाई लेवल एंटिटी है जिसके बारे में जो है हम इंफॉर्मेशन कैप्चर करेंगे. अब एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि एंटिटीज़ हैव सर्टन एट्रीब्यूट्स. पहली बात, एंटिटी जो भी होगी, जैसे मैंने बताया कि एंटिटी कुड बी एनीथिंग, इट कुड बी अ पर्सन, इट कुड बी अ प्लेस, इट कुड बी एन इवेंट, इट कुड बी समथिंग दैट इज़ नॉट विजिबल, कोई फिजिकल चीज़ नहीं है, तो मतलब ये सारे इस किस्म की इस चीज़ को एंटिटी. बट एंटिटीज़ हैज़ सर्टन एट्रीब्यूट्स, एंटिटीज़ के वो एट्रीब्यूट्स होते हैं और उन एट्रीब्यूट्स की फिर वैल्यूज़ हम किसी पर्टिकुलर एंटिटी के लिए असाइन करते हैं. तो मसलन जैसे मैं यूनिवर्सिटी की एग्जांपल दे रहा था, तो यूनिवर्सिटी के अंदर देखें स्टूडेंट एक बहुत इंपॉर्टेंट एंटिटी है जी. स्टूडेंट के ऊपर हमारा जो है बड़ा दारोमदार है क्योंकि यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट्स होते हैं. अच्छा, स्टूडेंट के अलावा क्या एंटिटी होती है? फैकल्टी जो कि स्टूडेंट्स को पढ़ाती है, ठीक है, तो फैकल्टी की इंफॉर्मेशन रखने में हम इंटरेस्टेड होंगे क्योंकि डेफिनेटली ये. अब एंटिटीज़ के बाद, अब ये तो कुछ ऐसी फिजिकल थी कि जो इन द फॉर्म ऑफ अ पर्सन है, ठीक है. अब मसलन कुछ ऐसी चीज़ें जो फिजिकली नज़र नहीं आती वो भी हम जैसे कंसेप्चुअल कोई हो सकती हैं. मसलन देखें, हर स्टूडेंट जो है वो रजिस्ट्रेशन करेगा हर सेमेस्टर के अंदर एंड ही विल रजिस्टर फॉर सर्टन कोर्सेज. सो दिस इज़ एन इम्पॉर्टेंट एक्टिविटी जो कि परफॉर्म की जाती है हर सेमेस्टर में बाय स्टूडेंट्स, एंड डेफिनेटली उसमें जो है स्टूडेंट भी इन्वॉल्व होता है, उसमें कोर्सेज भी इन्वॉल्व होते हैं. अगेन कोर्स इज़ एन इम्पॉर्टेंट एंटिटी जिसके बारे में हम इंफॉर्मेशन जो है वो कैप्चर करना चाहेंगे कि हर जो है वो जो है प्रोग्राम के अंदर कोर्सेज जो है वो ऑफर किए जाते हैं. अब हर जो डिग्री प्रोग्राम है दैट बिलोंग्स टू अ सर्टन डिपार्टमेंट, तो डिपार्टमेंट एक एंटिटी हो सकती है, ठीक है, जिसके बारे में हम इंफॉर्मेशन कैप्चर करने में इंटरेस्टेड हो एंड सो ऑन. तो मतलब रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस जो है ये कोई फिजिकल उस तरह नहीं है, लेकिन ये एक कंसेप्चुअल सी चीज़ है कि जब भी कोई स्टूडेंट हर सेमेस्टर में वो रजिस्टर करेगा जिन कोर्सेज के लिए, तो वो आपका जो है वो भी एक एंटिटी होगी एंड वी विल बी इंटरेस्टेड टू स्टोर द इंफॉर्मेशन अबाउट दैट पर्टिकुलर इंस्टेंस के जी हर स्टूडेंट ने कौन कौन से कोर्स जो है वो रजिस्टर किए एंड सो ऑन, वो सारी चीज़ें जो है इसमें. तो एंटिटीज़ की बात हम कर रहे थे डेटाबेस डिज़ाइन के अंदर और हम जो अप्रोच डिस्कस कर रहे थे वो टॉप डाउन अप्रोच डिस्कस कर रहे थे. तो टॉप डाउन में ये होता है कि हाई लेवल एंटिटीज़ आपने आइडेंटिफाई की और उनके दरमियान जो है वो रिलेशनशिप्स और उनके जो है ऊपर कोई कॉन्स्ट्रेंट्स हैं एंड सो ऑन, और फिर हम उस टॉप लेवल से हम नीचे जाते रहते हैं और नीचे फिर एट्रीब्यूट्स तक जाते हैं. मसलन देखें, जैसे अब मसलन मैं स्टूडेंट एंटिटी की बात करूं, स्टूडेंट देखें, स्टूडेंट में क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है कि स्टूडेंट की कौन कौन सी इंफॉर्मेशन होगी जिसमें आप इंटरेस्टेड होंगे. मे बी स्टूडेंट का एक रजिस्ट्रेशन नंबर होगा दैट विल बी एक्टिंग एज अ प्राइमरी की, ठीक है जी. स्टूडेंट के जो नाम में हम इंटरेस्टेड होंगे, मे बी वी कैन स्प्लिट द नेम इनटू फर्दर फील्ड्स के जी, जैसे फर्स्ट नेम है, लास्ट नेम है, मिडिल नेम वगैरह वगैरह, आप इस तरह कर सकते हो. उसके फादर नेम में इंटरेस्टेड हो सकते हो कि आप उसकी इंफॉर्मेशन जो है अपने पास स्टोर करें. इसी तरह आप उसके एड्रेस में, टेलीफोन नंबर में, उसका ईमेल एड्रेस एंड सो ऑन, कि उस स्टूडेंट से जो भी इंफॉर्मेशन बिलोंग करती है जो हमें ज़रूरत पड़ सकती है कभी भी, तो हम उसको अपने पास कैप्चर करेंगे. मे बी उसकी फोटोग्राफ हमारे पास हो एंड सो ऑन. इस तरह ये सारी चीज़ें जो है होंगी वो आप इंटरेस्टेड होंगे. तो अब आपने इनिशियली टॉप डाउन में कहाँ से शुरू किया? आपने कहा जी एक स्टूडेंट एंटिटी होगी, यू डिडंट थॉट अबाउट द एट्रीब्यूट्स, राइट. लेकिन आपने कहा जी अच्छा स्टूडेंट एंटिटी होगी, फैकल्टी होगी, कोर्स एंटिटीज होंगी जो आपने हाई लेवल आइडेंटिफाई कर ली, एंड देन यू लुक्ड फॉर द
रिलेशनशिप्स बिटवीन दोज एंटिटीज, और ये रिलेशनशिप्स ऐसे रिलेशनशिप्स होंगे दैट एग्जिस्ट इन द रियल लाइफ, के ये नहीं कि हमने कोई आर्टिफिशियल से उनके दरमियान रिलेशनशिप बनाने हैं, बल्कि वही रिलेशनशिप हमने अपने मॉडल के अंदर, अपने डिज़ाइन के अंदर रिप्रेजेंट करने हैं जो रियल लाइफ में एग्जिस्ट करते हैं। मसलन देखें, स्टूडेंट एंटिटी और कोर्स एंटिटी के दरमियान क्या रिलेशनशिप एग्जिस्ट करता है कि जी स्टूडेंट रजिस्टर फॉर कोर्सेज, ठीक है। इसी तरह फैकल्टी और कोर्स के दरमियान क्या रिलेशनशिप है कि फैकल्टी टीचेज सर्टन कोर्सेज। इसी तरह मतलब रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है उसमें ये होता है कि स्टूडेंट रजिस्टर्स फॉर सम कोर्सेज एंड सो ऑन। तो मतलब हम देखेंगे कि ये सारी चीज़ें, और उसमें हम मजीद फैकल्टी कौन से उस कोर्स को पढ़ा रही है, सेमेस्टर कौन सा है एंड सो ऑन, ये सारी चीज़ें जो हैं इसमें इन्वॉल्व हो सकती हैं। सो टॉप डाउन अप्रोच में ये हाई लेवल एंटिटीज से स्टार्ट किया, उनके रिलेशनशिप्स, उनके ऊपर कंस्ट्रेंट्स, और फिर आप नीचे जाते गए और उनके एट्रीब्यूट लेवल तक आप चले गए, और फिर इस तरह। तो जो टॉप डाउन अप्रोच है दैट इज़ बेसिकली, इसके अंदर जो टेक्निक यूज़ होती है वो जैसे हम डिस्कस करेंगे आगे, जो हमारा अगेन एक बड़ा मेजर टॉपिक है इस कोर्स का, वो है ER मॉडलिंग, एंटिटी रिलेशनशिप मॉडलिंग। तो सो वी यूज़ एंटिटी रिलेशनशिप मॉडलिंग फॉर दिस टॉप डाउन अप्रोच। इसी तरह हमारे पास बॉटम अप अप्रोच होती है। बॉटम अप अप्रोच में जो है वो आप जो है एट्रीब्यूट से स्टार्ट करते हो, बहुत लो लेवल से स्टार्ट करते हो और फिर आप ऊपर की तरफ जाते हो। लेकिन अगेन जो टॉप डाउन अप्रोच है दैट इज़ यूजफुल इन डिज़ाइनिंग ऑफ कम्प्लेक्स सिस्टम्स, जिसमें हमारे बहुत कॉम्प्लिकेटेड हमारा सिस्टम है उसके लिए ये बड़ी हेल्पफुल है। और जो बॉटम अप अप्रोच है वो जो हमारी इन सिचुएशंस में हेल्पफुल है जब हमारा सिस्टम जो है वो इतना ज़्यादा कम्प्लेक्स नहीं है, बहुत जो है कॉम्प्लिकेटेड किस्म का डेटाबेस सिस्टम नहीं है। और बॉटम अप में ये है कि यू स्टार्ट विद द एट्रीब्यूट्स, द रिलेशनशिप बिटवीन द एट्रीब्यूट्स, फिर कौन से एट्रीब्यूट्स विल बी इन आ सिंगल रिलेशन, फिर मल्टीपल रिलेशंस के आपस में रिलेशनशिप्स क्या होंगे एंड सो ऑन, कंस्ट्रेंट्स के हवाले से इंडिविजुअल एट्रीब्यूट से स्टार्ट करके ऊपर तक आप चले जाते हैं। और एक और जो हमारा इस कोर्स का मेजर टॉपिक है दैट इज़ कॉल्ड नॉर्मलाइजेशन, दैट इज़ यूज्ड इन दिस बॉटम अप जो है वो टेक्निक। इसी तरह इनसाइड आउट है और मिक्स्ड है, लेकिन जैसे मैंने बताया कि हम इनको मजीद इनको ज़्यादा डिस्कस नहीं करते। इनसाइड आउट तकरीबन जो है वो बॉटम अप की तरह है, लेकिन उसमें डिफर ये है कि वो हाई लेवल एंटिटीज से स्टार्ट करती है एंड सो ऑन। मिक्स्ड में कम्बिनेशन जो है वो बॉटम अप और टॉप डाउन का यूज़ हो सकता है। तो मतलब आपने, लेकिन ये है कि आपने डेफिनेटली जो है डिपेंड्स के लिए आपका किस किस्म का डेटाबेस सिस्टम है उसके मुताबिक फिर आपने जो है ये वाली अप्रोच डिज़ाइन के लिए यूज़ करनी है। लेकिन मोस्ट प्रॉब्ली जो अभी तक मेरा एक्सपीरियंस है उस हवाले से आप देखेंगे कि आप मेजॉरिटी में जो है वो आप टॉप डाउन अप्रोच ही यूज़ कर रहे होंगे, दैट विल बी वेरी यूजफुल। लेकिन हम देखेंगे कि हम बॉटम अप मतलब रिक्वायरमेंट्स कलेक्शन के लिए तो नहीं यूज़ करते, लेकिन हम फाइनली जब हमने टॉप डाउन के थ्रू वो अपना जो लॉजिकल मॉडल हम बनाएंगे फिर उसको वैलिडेट करने के लिए कि वो ठीक है या नहीं, वो फिर हम जो टेक्निक थी नॉर्मलाइजेशन की वो फिर हम उसके ऊपर अप्लाई करेंगे। लेकिन मोस्ट प्रॉब्ली यू विल गो फॉर अ टॉप डाउन अप्रोच। अब चूंकि हम डिज़ाइन की बात कर रहे हैं तो डिज़ाइन में बेसिकली होगा क्या, मतलब डिज़ाइन देखें, डिज़ाइन जो है वो सिंपली क्या होगा कि आपका जो है जो भी जो आपने रिक्वायरमेंट्स कलेक्ट की थी उस सिस्टम के हवाले से उनको अब एक डायग्रामेटिक फॉर्म दे देंगे। अब उस डायग्रामेटिक फॉर्म का फ़ायदा क्या है कि यू बीइंग अ डिवेलपर ऑफ दैट सिस्टम और आप यूज़र जो आपके क्लाइंट है या जो आपका कस्टमर है उनके दरमियान जो है ना वो इस चीज़ के ऊपर इत्तफाक करने के लिए और एक बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए बेसिकली इस डाटा मॉडल की ज़रूरत होगी। तो अगर हम देखें तो मेन पर्पज़ ऑफ द डाटा मॉडल इंक्लूड टू असिस्ट इन अंडरस्टैंडिंग द मीनिंग ऑफ द डाटा, कि हमें पता चल जाए कि जो हमने आइडेंटिफाई की है यूज़र रिक्वायरमेंट्स के अंदर उनके मीनिंग्स क्या, मतलब वो डाटा है, एंटिटीज़ कौन सी हैं एंड सो ऑन, ताकि हमें क्लियरली उसकी अंडरस्टैंडिंग हो। टू फैसिलिटेट कम्युनिकेशन अबाउट द इंफॉर्मेशन रिक्वायरमेंट्स, एक और मतलब ये एक हेल्पफुल है इन द सेंस के जी हमें इंफॉर्मेशन रिक्वायरमेंट्स जो है उसके बारे में बेहतर तरीके से ये जो है कम्युनिकेशन करने में मदद देती है।
कि यू कैन शो दिस मॉडल टू सम कस्टमर रिप्रेजेंटेटिव और यू कैन डिस्कस के जी आज ही ओके कोई चीज़ इसमें रह तो नहीं गई. इसी तरह बिल्डिंग डाटा मॉडल रिक्वायर्स आंसरिंग क्वेश्चंस अबाउट द एंटिटीज रिलेशनशिप्स एंड द एट्रीब्यूट. सो मतलब कीप इन माइंड के जी जैसे हमारे इस कोर्स का फोकस है कि जी वी विल बी यूजिंग अ रिलेशनल मॉडल. तो रिलेशनल मॉडल में हमेशा यू विल रिप्रेजेंट योर इंफॉर्मेशन इन फॉर्म ऑफ एंटिटीज और एंटिटीज आर नथिंग बट रिलेशंस. उनके आपस में एंटिटीज के दरमियान क्या रिलेशनशिप्स हैं और एट्रीब्यूट्स उन एंटिटीज के क्या हैं और उनके ऊपर कॉन्स्ट्रेंट्स किस किस्म के हैं, चाहे वो इंडिविजुअल एट्रीब्यूट्स के हवाले से करें, चाहे हम टेबल के ऊपर जो कॉन्स्ट्रेंट्स हैं उनके हवाले से बात करें, या कोई और इससे भी ऊपर हैं तो वो उस हवाले से हमको जनरल कॉन्स्ट्रेंट्स हैं तो हम उनको भी जो है वो देख सकते हैं. तो मतलब ऑल इन ऑल मतलब आपने इस चीज़ को क्लियर करना है कि आपके मकसद क्या है सारे प्रोसेस का, कि यू शुड बी एबल टू अंडरस्टैंड और मतलब टू एग्री विद योर कस्टमर के जी आप जो डेटाबेस सिस्टम हमसे बनवाने जा रहे हैं वो ऐसा होना चाहिए या इसमें कोई चीज़ जो है वो हमने लेफ्ट आउट तो नहीं कर दिया आपने. अब कीप इन माइंड के वेन एवर यू क्रिएट अ डाटा मॉडल एंड डेफिनेटली दिस डाटा मॉडल विल बी क्रिएटेड इन द डेटाबेस डिज़ाइन फेज. सो अ डाटा मॉडल इंश्योर्स के जी वी आर एबल टू अंडरस्टैंड के जी ईच यूजर्स परस्पेक्टिव ऑफ द डाटा, कि मसलन हर यूज़र किस परस्पेक्टिव से उस डाटा को देखता है, मतलब डिपेंडिंग अपॉन द रोल दैट ही हैज़ बीन प्लेइंग इन दैट पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन, के एक जो भी कोई यूज़र है उस डाटाबेस सिस्टम का उसके क्या परस्पेक्टिव है डाटा के मुतालिक जो हम इस अपने डाटाबेस सिस्टम में इंक्लूड कर रहे हैं. नेचर ऑफ द डाटा इटसेल्फ, अब इटसेल्फ ये डाटा है क्या, मसलन हमें पता होना चाहिए, बड़ी क्लियर अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए. जैसे स्टूडेंट है, स्टूडेंट एक एंटिटी है जो कि इम्पॉर्टेंट है उस जो हमारे उस सिस्टम के हवाले से. कोर्स क्या है, कोर्स से हवाले से मतलब सारी इंडिपेंडेंट ऑफ इट्स फिजिकल रिप्रेजेंटेशंस, मतलब ये फिजिकली ये नहीं कि वो कैसे स्टोर होगा, इससे इंडिपेंडेंट हमें सिर्फ उस डाटा के मुतालिक जो है हमें क्लियर अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि वाई वी आर बेसिकली इंक्लूडिंग दैट डाटा और जो भी वो जो इंफॉर्मेशन है, ताकि हमें उसकी पर्पस हमें उसके पर्पस का पता हो कि व्हाई वी हैव यूज्ड दैट पर्टिकुलर डाटा, और हमें उनके उस सिचुएशंस का पता हो कि किन यूजर्स ने उसको यूज़ करना है एंड सो ऑन. एंड द थर्ड वन इज़ यूज़ ऑफ डाटा अक्रॉस यूज़र व्यूज़, कि जी कैसे फिर डिफरेंट व्यूज़ जो हैं उस डाटा का यूज़ कर रहे होंगे. और जैसे मैंने आपको बताया कि देखें जैसे स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन है दैट विल बी एक्सेस्ड बाय डिफरेंट यूज़र ग्रुप्स. अगर हम यूनिवर्सिटी के एग्जांपल की बात करें, देखें स्टूडेंट जो एंटिटी है जिसमें हमने कहा था जी स्टूडेंट की पर्सनल इन्फॉर्मेशन सारी पड़ी है, जैसे उसका रजिस्ट्रेशन नंबर है, उसका एड्रेस है, उसका टेलीफोन नंबर है, उसका फादर नेम है, ईमेल एड्रेस है, कॉन्टैक्ट सारी इन्फॉर्मेशन. देखें अब अगर हम डिफरेंट यूज़र ग्रुप आइडेंटिफाई करने की कोशिश करें यूनिवर्सिटी के, तो देखें क्या क्या हो सकते हैं. मिसाल के तौर पर देखें जी, एक आपका डिपार्टमेंट होगा जिस डिग्री प्रोग्राम में वो है ना, मसलन अगर वो कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट में है, मसलन उसने बीसीएस में एडमिशन लिया हुआ है तो वो कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट से बिलोंग करता है, तो इट मींस कि डिपार्टमेंट भी उस इंफॉर्मेशन को यूटिलाइज कर सकता है और डेफिनेटली करेगा. डिपार्टमेंट किस तरह करेगा जी, कि डिपार्टमेंट ने किसी भी किस्म के कोई कोर्स रजिस्ट्रेशन करनी है उसको उसकी उसका डाटा, उसका रजिस्ट्रेशन नंबर, उसका नाम वहाँ से चाहिए. इसी तरह फ़र्ज़ करें उन्होंने उसके जो है कोई और मतलब डिपार्टमेंट की तरफ से कोई इन्फॉर्मेशन उसके घर तक पहुंचानी है, तो दे विल बी यूजिंग द एड्रेस या टेलीफोन नंबर फ्रॉम दैट एंटिटी, और वो उधर जो है वो उसको यूज़ करते हुए उधर जो है वो पहुंचा रहे होंगे. इसी तरह जो हमारा एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट है वो मे बी उसका रिज़ल्ट जो है उसके एड्रेस पर जो है वो के जी किस बंदे का रिजल्ट है वो उसको वो करने के लिए इस जो है एंटिटी को यूज़ कर सकते हैं. इसी तरह जो अकाउंट्स का डिपार्टमेंट है वो इस स्टूडेंट के जो फाइनेंशियल जो भी जो वो जो उसने फ़ी वगैरह पे की है या नहीं उस हवाले से कोई इन्फॉर्मेशन जो है वो इसके घर पे डिस्पैच कर सकता है, तो उसको उनको इन फील्ड्स की ज़रूरत पड़ सकती है या टेलीफोन का वो यूज़ कर सकते हैं. तो लाइब्रेरी वाले जो है मतलब वो भी एक यूज़र ग्रुप हो सकते हैं कि वो वहाँ
पे इस इंफॉर्मेशन को अपने पर्पज के लिए यूज करेंगे. तो मतलब अब आप ये देख सकते हैं कि यही एक जो सिंगल एंटिटी है, इस एंटिटी अक्रेंस की जो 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 यूज है वो मुख्तलिफ यूजर ग्रुप्स मुख्तलिफ अपने रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से करेंगे. तो ये जो है बेसिकली आपका जो डाटा मॉडल है, इट शुड बेसिकली कन्वे ऑल दीज मीनिंग्स कि जी हमें इससे सारी इस डाटा मॉडल से ये अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए. अब जैसे मैंने पहले भी डिस्कस किया था, इफ़ वी स्प्लिट द डाटा बेस डिज़ाइन इन टू फर्दर सब फेजेज, तो देर आर नंबर ऑफ फेजेज और हम देखेंगे, हम बड़ा मतलब इसको डीपली इन चीज़ों को देखेंगे. जो हमारे तीन जो फर्दर सब फेजेज हो सकते हैं डाटा बेस डिज़ाइन के, दे आर कंसेप्चुअल डाटा बेस डिज़ाइन, लॉजिकल डाटा बेस डिज़ाइन और फिजिकल डाटा बेस डिज़ाइन. तो अब आप अपने जहन में ये रख लें कि जो हमारा कंसेप्चुअल डाटा बेस डिज़ाइन है या लॉजिकल डाटा बेस डिज़ाइन है या फिजिकल डाटा बेस डिज़ाइन है, फिलहाल तो हम इनको शॉर्टली डिफाइन करने की कोशिश करेंगे या इसको समझने की कोशिश करेंगे कि क्या है. लेकिन अगले अपने लेक्चर्स में हम इसको बड़ी डिटेल के साथ भी देखेंगे. तो आई होप कि इस लेवल पे भी आपको समझ आता है और फिर अगले जो जब हम ये एज अ होल इनको इंडिविजुअल जब हम डिस्कस करेंगे काफ़ी डिटेल के साथ, तो आपकी मज़ीद जो है वो अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो जाएगी. और मैं इस चीज़ पे बार बार फोकस या एम्फसाइज करूँगा कि ये बहुत इम्पॉर्टेंट प्रोसेस है आपका इसके अंदर, कि अगर आपके जो डिज़ाइन प्रॉपर नहीं है तो फिर आगे जो उसकी जो डिज़ाइन जो आगे इस्तेमाल होगा इम्प्लीमेंटेशन में या बाकी चीज़ों में, तो फिर आपकी वो भी चीज़ें सही नहीं होंगी. तो यू शुड बी वेरी केयरफुल कि जी आपका डिज़ाइन जो है वो प्रॉपर हो. और हम देखेंगे कि डिज़ाइन जो है हम किस तरह करेंगे. Let's start with the conceptual database design. So conceptual database design is the process of constructing a model of the data used in an enterprise. Ab keep in mind ke dekhen database jo humne design karna hai ya model jo banana hai, wo model to unhi requirements ka banana hai jo humne requirements collection and analysis phase mein collect ki hain. लेकिन जो conceptual database design है, it is independent of all physical considerations. ऑल फिजिकल कंसिड्रेशन से मुराद क्या है कि हम अभी ये नहीं देख रहे कि जी आपका जो डाटा मॉडल है, ये वाला कंसेप्चुअल डाटा मॉडल, ये रिलेशनल होगा, नेटवर्क की फॉर्म में होगा, हिरारिकल होगा, मतलब वो जो डिफरेंट हमने डाटा मॉडल देखे थे, हम उसके ऊपर हमें नहीं है, ठीक है, कोई कंसर्न नहीं है. हमने ये नहीं देखना कि ये एक्चुअली किस DBMS में हम यूज़ करेंगे. मसलन हम Oracle यूज़ करेंगे, हम Microsoft Access यूज़ करेंगे, DBMS कौन सा यूज़ करेंगे. हमने ये नहीं देखना कि ये फिजिकली कैसे स्टोर्ड होता है, ठीक है, या और कोई इसकी स्टोरेज स्ट्रक्चर क्या होगा एंड सो ऑन. तो मतलब इस किस्म की चीज़ों से इंडिपेंडेंट होके हमने जस्ट जो यूज़र की रिक्वायरमेंट्स हैं उनको देखना है कि आया कि इस डाटा मॉडल के थ्रू वो यूज़र की रिक्वायरमेंट्स प्रॉपरली कन्वे हो रही हैं या नहीं, कहीं हमने कोई कमी तो नहीं, हमने किसी यूज़र ग्रुप को मिस तो नहीं कर दिया. तो मतलब यू शुड बी वेरी क्लियर कि जो आपका कंसेप्चुअल डाटा बेस डिज़ाइन है, दैट इज़ बिल्ट according to the information in user requirement specification, ke it is built in accordance with the user requirement specification, ke jo user requirements mein humne pichle phase mein collect ki thi, aaya ke ye wahi unhi ko unhi ke upar base kar raha hai. Aur dusri baat, keep in mind ke ji data jo conceptual data model hai, that is the source of information for logical database design. क्यों? क्योंकि इसी की बेस के ऊपर फिर आपका logical, जो अगला हमारा सब फेज है database design का, logical database design, वो इसी के ऊपर बनेगा. तो you should be very clear कि आपने जी इसके अंदर सारी जो है वो entities, उनके relationships and so on, वो फिर आपने जो है वो define properly किए हुए हैं. और अगर नहीं किए हुए तो फिर definitely आपके फिर अगले phases भी affect होंगे इससे. जो नेक्स्ट है वो है हमारा लॉजिकल डेटाबेस डिज़ाइन. तो लॉजिकल डेटाबेस डिज़ाइन, जैसे मैंने आपको बताया कि अब जो कंसेप्चुअल डेटाबेस डिज़ाइन में हमने क्या कहा था कि हमने जो मॉडल है, अब कीप इन माइंड कि ऑल दीज मॉडल्स विल बी रिप्रेजेंटिंग द यूज़र रिक्वायरमेंट्स, लेकिन उसमें हमने कहा कि इट द कंसेप्चुअल डेटा मॉडल वॉज इंडिपेंडेंट ऑफ ऑल दी फिजिकल कंसिड्रेशन. और फिजिकल कंसिड्रेशन की मैंने एग्जाम्पल्स आपको दे दी कि आपने ये नहीं सोचना कि किस DBMS को यूज़ करना है, उस
कौन सा मॉडल यूज करना है, मतलब वो जो डाटा मॉडल है, रिलेशनल है, नेटवर्क है, हायरार्किकल है, कौन से मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम या किस किस्म के हार्डवेयर पे वो चल रहा होगा, वो किस तरह स्टोरेज स्ट्रक्चर्स डिफाइन होंगे उसके अंदर, एंड सो ऑन, मतलब इस किस्म की सारी चीज़ें हम इसके इंडिपेंडेंटली सोच रहे थे. लेकिन लॉजिकल डाटा मॉडल के अंदर अब अगेन काम वही है कि प्रोसेस ऑफ कंस्ट्रक्टिंग अ मॉडल ऑफ द डाटा यूज्ड इन एन एंटरप्राइज बेस्ड ऑन स्पेसिफिक डाटा मॉडल. अब इसमें हमें एक स्पेसिफिक डाटा मॉडल चूज करना पड़ेगा कि हमें क्लियर होना चाहिए कि आइदर वी विल बी यूजिंग रिलेशनल डाटा मॉडल, वी विल बी यूजिंग ऑब्जेक्ट रिलेशनल डाटा मॉडल, या नेटवर्क मॉडल, या हायरार्किकल मॉडल जो पीछे हम पढ़ के आए हुए हैं. ये सारी चीज़ें कुछ बेसिक्स हम इनकी कवर करके आए थे. तो आई होप कि आपको क्लियर होना चाहिए कि जी अब चूंकि हमारे कोर्स का फोकस जो है वो किसके ऊपर है, वो हमारा रिलेशनल डाटा के मॉडल के ऊपर है. तो फिलहाल हमारा तो फोकस यही होगा कि जो हमारा जो डाटा मॉडल होगा जी, अब हमने उस जो वो यूज़र रिक्वायरमेंट्स को मॉडल जो है वी कन्वर्ट इट इन टू अ रिलेशनल डाटा मॉडल. और रिलेशनल डाटा मॉडल, बाय रिलेशनल डाटा मॉडल वी मीन के जी हमारे तमाम जो वो डाटा होगा दैट विल बी इन द फॉर्म ऑफ रिलेशंस, और रिलेशंस के फिर आपस में रिलेशनशिप्स होते हैं, एंड रिलेशंस हैज सर्टेन एट्रीब्यूट्स एंड सो ऑन, वही एंटिटीज और वो सारी चीज़ें आप दे विल बिकम अ रिलेशन व्हेन वी विल बी टॉकिंग अबाउट रिलेशनल मॉडल. और लेकिन इसमें स्टिल एक चीज के बट इंडिपेंडेंट ऑफ अ पर्टिकुलर डीबीएमएस एंड अदर फिजिकल कंसिडरेशन, स्टिल इसमें हमने ये फिर भी नहीं डिसाइड किया कि डीबीएमएस हम कौन सा यूज करेंगे. लेकिन हमने एटलीस्ट ये डिसाइड जरूर कर लिया, एक रिस्ट्रिक्शन लगा दी कि हमारा मॉडल चूंकि रिलेशनल होगा तो अब एक चीज हमें कंफर्म होगी कि जो भी अब हमारा डीबीएमएस होगा वो किसको सपोर्ट कर रहा होगा, वो रिलेशनल डाटा मॉडल को सपोर्ट करना चाहिए. और स्टिल जो बाकी फिजिकल कंसिडरेशन है उनका अभी भी हमने अपने जहन में नहीं रखना इस लेवल पे लॉजिकल डेटाबेस डिजाइन के अंदर. कंसेप्चुअल डाटा मॉडल इज रिफाइंड एंड मैप्ड ऑन टू अ लॉजिकल डाटा मॉडल. तो मतलब जो कंसेप्चुअल डाटा मॉडल था डेफिनेटली उसमें वही वाली इंफॉर्मेशन थी, लेकिन वी मैप्ड वो जो कॉरस्पॉन्डिंग इन्फॉर्मेशन है इनटू अ रिलेशनल डाटा मॉडल या लॉजिकल डाटा मॉडल. अगर हमने रिलेशनल उसको मतलब सोच लिया कि हम रिलेशनल डाटा मॉडल यूज़ करेंगे तो हमारा लॉजिकल डाटा मॉडल फिर रिलेशंस की फॉर्म में होगा, तो हमने उसको जस्ट मैप करना है. तो जैसे मैंने पहले ही बताया कि ये जो तीनों हमारे डिज़ाइन के स्टेजेस हैं हम इनको बड़ी डिटेल के साथ कवर करेंगे. सो यू डोंट नीड टू वरी अबाउट दैट राइट नाउ. ठीक है जी. जो फिजिकल डेटाबेस डिज़ाइन है, अब फिजिकल डेटाबेस डिज़ाइन जो है इट इज़ कंसर्न विद प्रोड्यूसिंग अ डिस्क्रिप्शन ऑफ द डेटाबेस इम्प्लीमेंटेशन ऑन सेकेंडरी स्टोरेज, के फिजिकली वो डाटा हमारा हार्ड ड्राइव के ऊपर, कंप्यूटर की हार्ड डिस्क के ऊपर कैसे स्टोर होगा. तो ये जो होता है हमारा फिजिकल डिज़ाइन है, और इसमें डेफिनेटली हमारी फिजिकल कंसिड्रेशन सारी जो है वो सामने आती हैं, किस किस्म के स्टोरेज स्ट्रक्चर हम यूज़ कर रहे होंगे, इंडेक्सिंग यूज़ कर रहे होंगे नहीं कर रहे होंगे, डीबीएमएस कौन सा होगा, जब डीबीएमएस कोई स्पेसिफिक होगा तो उसको रन करने के लिए कोई स्पेसिफिक हार्डवेयर चाहिए होगा, कोई स्पेसिफिक ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए होगा एंड सो ऑन. तो अगर इसमें देखें हम तो इट डिस्क्राइब्स बेस रिलेशंस डेफिनेटली कि जी कौन कौन से रिलेशंस हैं उनको हम किस तरह फिजिकली स्टोर करेंगे, फाइल ऑर्गेनाइजेशंस कौन सी यूज़ होंगी, इंडेक्सेस अगर यूज़ होंगे तो वो कौन से यूज़ होंगे टू अचीव द एफिशिएंट एक्सेस ऑफ द डाटा, एक्सेस टू द डाटा. आल्सो डिस्क्राइब्स एनी एसोसिएटेड इंटीग्रिटी कॉन्स्टेंट्स एंड सिक्योरिटी मेजर्स दैट आर यूज टू प्रोटेक्ट दैट डाटाबेस, एंड डेफिनेटली इट इज़ टेलर्ड टू अ स्पेसिफिक डीबीएमएस सिस्टम. जैसे कि मैंने बताया कि अब ये हमने जो फिजिकल जो हमारा डेटाबेस डिज़ाइन है दैट इज अकॉर्डिंग टू अ पर्टिकुलर डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, क्योंकि उसी को यूज़ करते हुए हम ये इम्प्लीमेंट करेंगे तो वी शुड बी क्लियर अबाउट दैट कि उस डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में कोई भी जो रिलेशंस हैं वो कैसे डिस्क्राइब किए जाते हैं और क्या क्या फैसिलिटीज़ हैं, फाइल ऑर्गेनाइजेशन टेक्निक्स कौन कौन सी यूज़ होती हैं, इसी तरह इंडेक्सेस कैसे उसमें किए जाते हैं, इंटीग्रिटी कॉन्स्टेंट्स कैसे स्पेसिफाई किए जाते हैं. सो दे आर स्पेसिफिक टू सम डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम. सो दीज आर द थ्री डिजाइन फेजेस. अब डेटाबेस डिज़ाइन को अगर हम रिलेट करना चाहें वो जो हमारा ए एन एस आई स्पार्क थ्री लेवल आर्किटेक्चर था, तो उसमें अगर देखें
तो वो जो हमने आपको अगर याद हो तो हमने चार लेवल्स डिफाइन किए थे. एक हमारा जो है वो एक्सटर्नल स्कीमा था, एक कंसेप्चुअल स्कीमा था, फिर उसके बाद इंटरनल स्कीमा था, और उसके नीचे हमने एक फिज़िकल स्टोरेज की भी बात की थी. और फिज़िकल लेवल को हमने कुछ थोड़ी सी डिस्टिंक्शन की थी कि वो फिज़िकल लेवल इज़ बेसिकली थोड़ा सा उसके अंदर डिफरेंस है उसके दरमियान. तो अगर हम देखें तो जो लॉजिकल और कंसेप्चुअल डेटाबेस डिज़ाइन है दे आर बेसिकली इन द पोर्शन ऑफ एक्सटर्नल स्कीमा और कंसेप्चुअल स्कीमा के. क्यों? क्योंकि इधर तक जो है वो वही होते हैं, लेकिन जो फिज़िकल है डेटाबेस डिज़ाइन है दैट इज़ दैट इन्वॉल्व्स इंटरनल स्कीमा एंड फिज़िकल स्टोरेज. क्योंकि इंटरनल स्कीमा जो है वो इसी चीज़ को मतलब बताता था कि हाउ फिज़िकली बेसिकली वो इंटरनल के ऊपर ही डिफाइंड होते थे कि कैसे वो इंटरनली स्टोर्ड है, और फिज़िकल जो है स्टोरेज के ऊपर किस तरह उनको मैप किया गया है या फिर कैसे मैप किया जाता है. तो ये अगर आप इसको रिलेट करना चाहें थ्री लेवल ए एन एस आई स्पार्क आर्किटेक्चर को इसके साथ इन डिफरेंट फेजेस के साथ जो कि डिज़ाइन के हैं, तो आप इस तरह रिलेट कर सकते हैं. अब जब हम डिज़ाइन की बात करते हैं तो डिज़ाइन के अंदर ही एक पैरेलल ऑप्शनल एक्टिविटी है जो कि हम देखेंगे कि अब डिज़ाइन में भी दो पैरेलल एक्टिविटीज़ चल रही हैं. एक हमारा डेटाबेस का डिज़ाइन होता है और एक एप्लीकेशन डिज़ाइन होता है. तो उसके अलावा जब डेटाबेस डिज़ाइन हम कर रहे हैं तो उसके अंदर एक ऑप्शनल एक्टिविटी जो है वो हम करेंगे, दैट इज़ डीबीएमएस सिलेक्शन. तो अब अगर आप एक चीज़ पे ज़रा गौर करें तो आप ये देखें कि जो हमारा कंसेप्चुअल डेटाबेस डिज़ाइन है उसमें किसी किस्म के फिज़िकल कंसिडरेशंस नहीं हमें चाहिए. इट मीन्स कि डीबीएमएस की तो बात ही नहीं है, ठीक है. लेकिन जो हमारा लॉजिकल डेटाबेस डिज़ाइन है उसके अंदर हमें जो लॉजिकल डाटा मॉडल हमने कौन सा यूज़ करना है उसका हमें पता होना चाहिए. और डेफिनेटली जब उसका पता होना चाहिए फिर हमें उसके हवाले से कुछ डीबीएमएस भी पता होना चाहिए जो उसको सपोर्ट करते हैं, ठीक है. तो मतलब कहने का मकसद यह है कि जो आपका डीबीएमएस सिलेक्शन है, अगर वो डायग्राम आपको याद हो शुरू में वो जो डेवलपमेंट लाइफ साइकिल की है, वो इट कम्स बिटवीन कंसेप्चुअल और लॉजिकल के दरमियान में ये आता है. तो मतलब वहाँ पे आपको थोड़ा सा वहाँ से ही आपको इसको देखना पड़ जाता है कि कहाँ पे यहाँ से आपने डीबीएमएस सिलेक्शन करनी है. लेकिन इट्स एन ऑप्शनल एक्टिविटी, लेकिन इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट एक्टिविटी इस डेटाबेस सिस्टम की डेवलपमेंट के अंदर. सो यू नीड टू सिलेक्ट एन अप्रोप्रिएट डीबीएमएस, ठीक है जी, क्योंकि आपने उसी डीबीएमएस को यूज़ करते हुए फिर अपने लोगों को फैसिलिटेट करना है. और अगर आपने डीबीएमएस सेलेक्ट नहीं किया सही तो देन यू कैन इमेजिन के व्हाट वुड बी द रिजल्ट. अब इट इज़ अंडरटेकन एट एनी टाइम प्रायर टू लॉजिकल डेटाबेस डिज़ाइन एंड प्रोवाइडेड सफिशेंट इन्फॉर्मेशन इज़ अवेलेबल रिगार्डिंग सिस्टम रिक्वायरमेंट्स. लेकिन डेफिनेटली इफ़ यू आर नॉट अवेयर अबाउट द सिस्टम रिक्वायरमेंट्स तो फिर तो आप नहीं कर सकते. लेकिन अगर आपको हैं सफिशेंट इन्फॉर्मेशन तो देन यू कैन डिसाइड फॉर द डीबीएमएस के जी कौन सा आप डीबीएमएस यूज़ करेंगे. अब जो मेन स्टेप्स हैं के जी यू नीड टू डिफाइन द टर्म्स ऑफ द रेफरेंस ऑफ स्टडी, देन यू नीड टू शॉर्ट लिस्ट टू और थ्री प्रोडक्ट्स, इवेलुएट प्रोडक्ट एंड देन फाइनली उनको उसमें से रिकमेंड करो और सेलेक्ट करो और प्रोड्यूस रिपोर्ट. अब डीबीएमएस सिलेक्शन जब भी की जाएगी तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू शुड स्टडी कि जी आपकी अपनी रिक्वायरमेंट्स क्या है, ठीक है. और मसलन जो आप डेटाबेस सिस्टम डिज़ाइन करने जा रहे हैं उसके रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, उसके लिए किस किस्म का डीबीएमएस अप्रोप्रिएट होगा. लेकिन सिर्फ ये एक क्राइटेरिया नहीं है जिसके ऊपर आप जो है वो मतलब डीबीएमएस सिलेक्शन कर सकते हैं. देर आर नंबर ऑफ अदर क्राइटेरियाज एज वेल. मसलन फर्ज करें जी बजट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया क्योंकि डीबीएमएस कॉस्ट अ लॉट, ठीक है. बड़ा हैवी अमाउंट होती है डीबीएमएस की, ठीक है. आपकी लाइसेंसिंग के इश्यूज होते हैं फिर एंड सो ऑन. मतलब फिर डिपेंड करता है कि आप एक अगर ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहे हैं तो इट्स अ मल्टी यूजर सिस्टम. फिर इसी तरह आप ये देखते हो कि जी किस डीबीएमएस के मतलब जो है वो फिर सपोर्ट अच्छी है. सपोर्ट से मुराद ये कि मसलन एक दफ़ा आपने डीबीएमएस तो ले लिया लेकिन बाद में आपको इश्यूज आने शुरू हो जाते हैं उस डीबीएमएस में, तो आपको किस की सपोर्ट बेहतर मिलती है, किन
कौन से ऐसे वेंडर्स हैं जिनको जिनको जिनसे आपको अच्छी सपोर्ट मिलेगी। फिर इसी तरह आप ये देखते हो कि डीबीएमएस अगर आप ये चूज़ कर रहे हो तो इसकी बाकी जो दूसरे सॉफ्टवेयर्स हैं या एप्लीकेशन प्रोग्राम्स हैं उनके साथ कंपेटिबिलिटी का इश्यूज तो नहीं आते, ठीक है? क्योंकि आपके डेफिनेटली डेटाबेस यूज़ कैसे होगा, उसके साथ इंट्रैक्शन कैसे होगी इन फॉर्म ऑफ एप्लीकेशन प्रोग्राम्स होगी, ठीक है? और इसी तरह जो डीबीएमएस आप सेलेक्ट कर रहे हो इसकी फीचर्स इसमें क्या क्या हैं, तो मतलब बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं जो किसी भी डीबीएमएस सिलेक्शन के हवाले से जो है वो आप देख सकते हो। और यू विल ऑल मतलब आप उस हवाले से फिर तमाम एक स्टडी कंडक्ट करोगे और आप जो है उनमें से फिर शॉर्ट लिस्ट करोगे दो या तीन प्रोडक्ट्स को अपनी रिक्वायरमेंट्स को देखते हुए, अपने बजट को देखते हुए और बाकी सारी चीज़ों को जो मैंने पॉइंट्स ऑलरेडी डिस्कस किए उनको देखते हुए। फाइनली अब जब आपने मसलन ये है कि आपने कोई एक दो तीन जो है वो प्रोडक्ट सेलेक्ट कर ली, तो देन यू नीड टू फर्दर मतलब उसके अंदर ड्रिल डाउन करने की ज़रूरत है कि आप देखें उनको, डीपली देखें कि आपका जो जो आपकी रिक्वायरमेंट्स है वो उनको फुलफिल करेंगे या नहीं। और फाइनली यू कम अप विद अ रिकमेंडेशन कि जी ये वाला हम समझते हैं कि हमारी तमाम जो हमारी रिक्वायरमेंट्स हैं उनको देखते हुए ये वाला मुनासिब रहेगा, और देन यू कम अप विद अ रिपोर्ट के जी, ताकि फिर उसके मुताबिक जो है वो कोई एक्शन लिया जा सके। जो डीबीएमएस को एवेलुएट करने के लिए फीचर्स हैं, देर कुड बी नंबर ऑफ फीचर्स, लेकिन ये एक डायग्राम है जिसमें आप देख सकते हैं कि जी मसलन जो एक सबसे इंपॉर्टेंट फीचर जो आपको डीबीएमएस प्रोवाइड करता है, आई होप कि यू स्टिल रिमेंबर आवर फर्स्ट लेक्चर्स, तो उसमें हमने कहा था जी डाटा डेफिनेशन एक हमें प्रोवाइड करता है। तो डाटा डेफिनेशन कि जो फैसिलिटीज़ हैं वो किस में ज़्यादा बेहतर हैं, मसलन प्राइमरी की इन्फॉर्मोसमेंट, फॉरेन की स्पेसिफिकेशन, डाटा टाइप्स किस में कितनी अवेलेबल हैं, डाटा टाइप एक्सटेंसिबिलिटी, डोमेन स्पेसिफिकेशन, ईज़ ऑफ रिकंस्ट्रक्टिंग, इंटीग्रिटी कंट्रोल्स, व्यू मैकेनिज्म, डाटा डिक्शनरी की सपोर्ट, डाटा इंडिपेंडेंस कौन ज़्यादा प्रोवाइड कर रहा है, अंडरलाइंग डाटा मॉडल कौन सा इसमें अवेलेबल है, स्कीमा एवोल्यूशन एंड सो ऑन। तो मतलब ये सिर्फ डाटा डेफिनेशन के वाले से तमाम आप चीज़ें देख सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं मल्टीपल डीबीएमएस की। इसी तरह फिजिकल डेफिनेशन के हवाले से बात करें तो फाइल स्ट्रक्चर्स कौन कौन से अवेलेबल हैं, फाइल स्ट्रक्चर मेंटेनेंस किसकी ज़्यादा बेहतर है, ईज़ ऑफ रीऑर्गनाइजेशन के मसलन आप उनको रीऑर्गनाइज करते हो तो किस में ज़्यादा आसानी से हो जाता है, इंडेक्सिंग किस में ज़्यादा आसानी से हो सकती है, वेरिएबल लेंथ फील्ड्स और रिकॉर्ड्स किस में अवेलेबल हैं, डाटा कंप्रेशन इंक्रिप्शन की टेक्निक्स, मेमोरी रिक्वायरमेंट्स किसकी ज़्यादा है, स्टोरेज रिक्वायरमेंट्स किसकी ज़्यादा या कम है। इसी तरह एक्सेसिबिलिटी कि जी डेटाबेस तक एक्सेसिबिलिटी हमारी थ्रू सम काइंड ऑफ स्ट्रक्चर्ड क्यूरी लैंग्वेज होगी, तो क्यूरी लैंग्वेज कौन कौन सी सपोर्ट करता है, मसलन एसक्यूएल 2 करता है या एसक्यूएल 2003 करता है, जो बाद के वर्जनस हैं ODMG कंप्लाइंट है या नहीं, और इसी तरह जो कौन सी ऐसी थर्ड जनरेशन लैंग्वेज हैं जिनको वो सपोर्ट करता है, इंटरफेसिंग उनके साथ प्रोवाइड करता है, मल्टी यूज़र है या सिंगल यूज़र है, सिक्योरिटी किस किस्म के ऑप्शंस अवेलेबल हैं, ठीक है जी, ऑथराइजेशन मैकेनिज्म्स एंड सो ऑन। फिर एक और इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो है दैट इज़ ट्रांजैक्शन हैंडलिंग कि जी जब आपके ट्रांजैक्शंस मतलब कोई भी एक लॉजिकल यूनिट ऑफ वर्क है, कोई सेलेक्ट कर रहे हैं, इंसर्ट कर रहे हैं, अपडेट कर रहे हैं एंड सो ऑन, ये सारे ठीक है जी ट्रांजैक्शन हैंडलिंग के हवाले से आपका क्या उसके फीचर्स अवेलेबल हैं, बैकअप है, रिकवरी की रूटीन्स हैं नहीं, चेक पॉइंट फैसिलिटी है, जैसे आप ये सिस्टम रीस्टोर देखते हैं विंडोज़ में कि जी आप अपना एक चेक पॉइंट बना लें और फिर उस पे अगर कभी दोबारा आप दोबारा वापस आना चाहें तो उधर आ सकते हैं या नहीं, लॉगिंग फैसिलिटी है कि जो भी यूज़र्स ऑपरेशंस परफॉर्म कर रहे हैं उनको आप स्टोर कर लेंगे क्या कर रहे हैं, कॉन्करेंसी के हवाले से जो है वो क्या फीचर्स अवेलेबल हैं, डेडलॉक रेजोल्यूशन स्ट्रेटजी कौन सी यूज़ हो रही है उसके अंदर, एडवांस ट्रांजेक्शन मॉडल्स कौन से हैं एंड पैरेलल क्यूरी प्रोसेसिंग की फैसिलिटी भी है या नहीं है। इसके अलावा यूटिलिटीज़ होती हैं मुख्तलिफ डीबीएमएस के साथ, तो कौन कौन सी यूटिलिटीज़ इसके अंदर अवेलेबल हैं, जैसे परफॉर्मेंस मीटरिंग है या नहीं है, ट्यूनिंग के लिए होती हैं, लोड अनलोड के जी आप डाटा को लोड या अनलोड कर सकते हो, यूज़र यूजेज मॉनिटरिंग के हवाले से, डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेशन की किस हवाले से सपोर्ट उसके अंदर है। इसी तरह डेवलपमेंट के हवाले से क्या है जी कि हम मसलन जो 4GL या 5GL टूल्स जो हैं कि मसलन कोई उसमें फॉर्म जनरेटर्स, एप्लीकेशन जनरेटर्स या रिपोर्ट जनरेटर्स हैं या नहीं है, केस टूल्स किस किस्म के अवेलेबल हैं, विंडोज़ कैपेबिलिटीज़, स्टोर्ड प्रोसीजर्स ट्रिगर्स एंड रूल्स, वेब डेवलपमेंट टूल्स कितने मतलब उसमें उसकी सपोर्ट है, अदर फीचर्स
में जैसे अपग्रेडेबिलिटी के उसको अपग्रेड करना चाहें तो आसानी से हो जाती है या नहीं हो जाती, वेंडर स्टेबिलिटी है आपका जो जिस जिस कंपनी से आप ले रहे हैं आया कि वो एक स्टेबल कंपनी है या नहीं, ये ना हो कि वो आज उसने बनाया, आपने उनसे DBMS ले लिया लेकिन पता चला 2 साल बाद वो अपना बिजनेस ख़त्म करके चले गए, तो अब आपको सपोर्ट कहाँ से मिलेगी। इसी तरह ट्रेनिंग एंड यूज़र सपोर्ट किसकी ज़्यादा इजीली है, डॉक्यूमेंटेशन अवेलेबल किसकी है, ऑपरेटिंग सिस्टम रिक्वायर्ड एंड कॉस्ट, ऑनलाइन हेल्प, स्टैंडर्ड्स यूज्ड, वर्जन मैनेजमेंट, एक्सटेंसिबल क्यूरी ऑप्टिमाइजेशन, स्केलेबिलिटी, सपोर्ट फॉर एनालिटिकल टूल्स एंड सो ऑन। मतलब ये बड़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है जिन उन फीचर्स की जिनके ऊपर आप डिसीजन ले सकते हैं। लेकिन कीप इन माइंड, अगर हम इसको समराइज करना चाहें तो समराइज इस तरह कर सकते हैं कि जी, पहली बात तो ये है कि सबसे इम्पॉर्टेंट जो आपका फैक्टर होता है दैट इज़ कि जी, ऐसा DBMS होना चाहिए जो आपके जो डेटाबेस सिस्टम है उसको मतलब प्रॉपरली सपोर्ट कर रहा हो हर हवाले से। कि मतलब देखें, आप इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट कर रहे होते हैं तो इसका मकसद क्या है कि आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन की जो परफॉर्मेंस है, प्रोडक्टिविटी है, उसको इंक्रीज करना चाह रहे हैं, इन्हेंस करना चाह रहे हैं। तो मतलब ये है कि आप इतना जब काम कर रहे हैं तो अगर आपने DBMS सही नहीं सेलेक्ट किया तो इट मीन्स के आपके फिर प्रॉब्लम्स आते रहेंगे, तो फिर आपकी प्रोडक्टिविटी इफेक्ट होगी। तो मतलब सबसे पहला ये है कि आपके जितनी भी आपके रिक्वायरमेंट्स हैं उन हवाले से। फिर दूसरा इंपॉर्टेंट एक और जो फैक्टर है दैट इज़ कॉस्ट। कॉस्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कॉस्ट के अलावा फिर जो यूटिलिटीज़ हैं या फीचर्स हैं उसके अंदर, कौन से वाले में ज़्यादा फीचर्स बेहतर है, ताकि जो है वो आप उस हवाले से। फिर किसके जो कंपेटिबिलिटी के इश्यूज़ नहीं है, मतलब कौन से जो है उनकी इंटरफेसिंग अच्छी है, मतलब इंटरफेस अच्छा है, चीज़ें आसानी से हो जा जाती हैं, यूटिलिटीज़ किस में ज़्यादा हैं, ताकि डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर को ज़्यादा सपोर्ट मिलती है। तो मतलब देर आर नंबर ऑफ़ फैक्टर्स, लेकिन आप फिर आपको बड़ा एक कंप्रिहेंसिव जो है वो स्टडी करनी पड़ेगी, और उसके बाद जो है यू नीड टू मेक दैट डिसीजन। जैसे मैंने बताया कि जो आपका डेटाबेस डिज़ाइन है और एप्लीकेशन डिज़ाइन है दैट आर पैरेलल एक्टिविटीज़, राइट। तो अब जो पैरेलल एक्टिविटीज़ की जब हम बात करते हैं तो एप्लीकेशन डिज़ाइन में भी हम देखते हैं कि जो एप्लीकेशन जो हमारे होंगी, एप्लीकेशन प्रोग्राम्स होंगे, दे विल बी यूजिंग दिस डेटाबेस। तो अब ये नहीं हो सकता कि डेटाबेस अभी हो ही ना और हम एप्लीकेशन डिज़ाइन शुरू कर रहे हों। क्यों? क्योंकि डेटाबेस डिज़ाइन के ऊपर ये डिपेंडेंट होगा ना। तो मतलब एप्लीकेशन तो इस डेटाबेस को यूज़ कर रही होंगी, तो यू शुड बी वेरी क्लियर कि जी, ये ना हो कि आप उससे पहले नहीं कर सकते लेकिन डेफिनेटली उसके बाद जो है ये आप कर सकते हैं। तो डिज़ाइन ऑफ अ यूज़र इंटरफेस एंड एप्लीकेशन प्रोग्राम्स दैट यूज़ एंड प्रोसेस द डेटाबेस, सो यू नीड टू डिज़ाइन दोज एप्लीकेशंस। डेटाबेस डिज़ाइन एंड एप्लीकेशन डिज़ाइन आर पैरेलल एक्टिविटीज़। एप्लीकेशन डिज़ाइन इंक्लूड्स टू इम्पॉर्टेंट एक्टिविटीज़। उसको फर्दर हम सब डिवाइड करें तो वी कैन से कि जी, हमने ट्रांजेक्शन डिज़ाइन के ऊपर बात करनी है और यूज़र इंटरफेस डिज़ाइन के ऊपर बात करनी है। अब ट्रांजेक्शन डिज़ाइन क्या है कि कोई भी यूज़र ने क्यूरी करनी है, किसी भी यूज़र ग्रुप ने कोई डाटा रिक्वेस्ट करना है, तो यू शुड वैलिडेट कि जो आपका ये जो डेटाबेस डिज़ाइन है वो उसको फुलफिल कर रहा है या अकॉर्डिंगली उसके मुताबिक है या नहीं है, ठीक है। मसलन फ़र्ज़ करें जी कि आप कहते हो कि आपका जो आप एक क्यूरी कोई भी जो उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक जॉब स्पेसिफिक जो है किसी भी मतलब यूज़र व्यू के हवाले से हो सकती है, आप वो क्यूरी उसको करते हो और आप देखते हो कि आपका जो डेटाबेस डिज़ाइन है, चाहे इन द फॉर्म ऑफ लॉजिकल डेटाबेस डिज़ाइन या फिजिकल डेटाबेस डिज़ाइन, आप देखते हो कि आया कि उस क्यूरी का आंसर आपको मिलेगा और फिर आपने उसको ट्रांजैक्शन डिज़ाइन के थ्रू जो है वो वैलिडेट करना है। और दूसरा है यूज़र इंटरफेस डिज़ाइन। यूज़र इंटरफेस डिज़ाइन जो है वो जो एप्लीकेशन प्रोग्राम्स होंगे उसका डिज़ाइन कैसा होना चाहिए। और कीप इन माइंड के जो यूज़र इंटरफेस डिज़ाइन है दैट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट एरिया, मतलब और इट्स अ जो बहुत ज़्यादा अभी रिसर्च का काम हो रहा है वो इसके ऊपर भी हो रहा है इन फॉर्म ऑफ HCI, ह्यूमन कंप्यूटर इंट्रैक्शन, या इसको समटाइम्स मतलब ये टर्म भी यूज़ की जाती है। तो मतलब इसके अंदर यही कि जी, आपने जो एप्लीकेशन प्रोग्राम्स डेवलप करने हैं वो यूज़र फ्रेंडली होने चाहिए, और मतलब उसमें बहुत सारे जो यूज़र की साइकोलॉजी है उसको सामने रखते हुए वो जो एप्लीकेशन प्रोग्राम्स जो है वो डिज़ाइन किए जाते हैं। तो मतलब यू नीड टू बी वेरी केयरफुल कि जी, जब आप ये दोनों काम कर रहे हैं।
ट्रांजेक्शंस जैसा कि हमने डिस्कस किया था, ट्रांजेक्शन कुड बी एनीथिंग, एन एक्शन और सीरीज ऑफ एक्शंस कैरीड आउट बाय अ सिंगल यूजर और एप्लीकेशन प्रोग्राम. डेफिनेटली कोई ट्रांजेक्शन जो है, हु विल बेसिकली स्टार्ट और इनिशिएट दिस ट्रांजेक्शन, आइदर अ यूजर और यूजर मतलब डायरेक्टली भी डिपेंड्स के जी, मसलन हो सकता है कि वो कोई आप उसका DBMS का क्यूरी एनवायरनमेंट यूज करते हुए भी कर सकते हैं, या डेफिनेटली यूजर विल बी यूजिंग एन एप्लीकेशन प्रोग्राम और उसको उसके थ्रू जो है वो परफॉर्म कर रहा होगा. और ट्रांजेक्शन में होगा क्या, ट्रांजेक्शन में ये होगा कि विच एक्सेसेज और चेंजेस द कंटेंट ऑफ द डेटाबेस के, मतलब यू विल बी आइदर परफॉर्मिंग सम सेलेक्ट स्टेटमेंट या कोई इंसर्ट, अपडेट या डिलीट. तो मतलब इस किस्म के जितनी भी ये चीज़ें हैं इसको आप ट्रांजेक्शन कहोगे. शुड डिफाइन एंड डॉक्यूमेंट द हाई लेवल करेक्टरिस्टिक्स ऑफ द ट्रांजेक्शन रिक्वायर्ड. जी अब आपको डेफिनेटली यू नीड टू डॉक्यूमेंट कि जी किस किस्म की ट्रांजेक्शन एक्सपेक्टेड हैं इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन में, और कौन कौन से यूजर ग्रुप्स हैं जो कि इन ट्रांजेक्शन को इनिशिएट करेंगे, या एप्लीकेशन प्रोग्राम्स कौन से हैं जो इन ट्रांजेक्शन को इनिशिएट करेंगे. इंपॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक्स ऑफ ट्रांजेक्शन आर के जी डाटा टू बी यूज बाई द ट्रांजेक्शन, कौन सा डाटा जो है वो ये ट्रांजेक्शन यूज करेगी, किन एंटिटीज के ऊपर होगा, उनके किन एट्रीब्यूट्स के ऊपर होगा, फंक्शनल करेक्टरिस्टिक्स ऑफ द ट्रांजेक्शन, आउटपुट ऑफ द ट्रांजेक्शन क्या आउटपुट होगी, इंपॉर्टेंस टू द यूजर्स इसकी क्या इंपॉर्टेंस है यूजर्स के हवाले से, एक्सपेक्टेड रेट ऑफ यूजेज के मतलब इस ट्रांजेक्शन की जो कितनी दफ़ा यूज़ की जाएगी उसकी फ्रिक्वेंसी क्या होगी. तो मतलब डिपेंड्स के जी आपके मुख्तलिफ जो ट्रांजेक्शन होंगी उनके मुख्तलिफ इस हवाले से करेक्टरिस्टिक्स होंगी. जो ट्रांजेक्शन हैं वो तीन मेजर कैटेगरीज में हम उनको डिवाइड कर सकते हैं. वन इज़ द रिट्रीवल, जिसमें आपका डाटा सारा सिलेक्ट करते हैं, यू डोंट मेक एनी चेंजेस, मतलब जस्ट यू व्यू द रिजल्ट्स, जैसे आपकी सिलेक्ट स्टेटमेंट है. इसके बाद आपका अपडेट ट्रांजेक्शन होंगी, जिसमें आप नया रिकॉर्ड इंसर्ट कर सकते हो, रोज ऐड कर सकते हो इंसर्ट की स्टेटमेंट के थ्रू, या आपका जो एग्जिस्टिंग डाटा है उसको अपडेट कर सकते हो, मॉडिफाई कर सकते हो, कुछ उनमें से चेंजेस कर सकते हो, या आप एग्जिस्टिंग डाटा जो आपके पुराने रिकॉर्ड्स पड़े हुए हैं उनको डिलीट कर सकते हो. तो ये इस तरह की जो आपकी ट्रांजेक्शन्स हैं उनको आप अपडेट ट्रांजेक्शन्स कहते हो. और मिक्स जो ट्रांजेक्शन्स हैं उसमें दोनों रिट्रीवल प्लस अपडेट दोनों आ जाती हैं. तो मतलब आपके अब डिफरेंट किस्म का वो जो ट्रांजेक्शन मॉडल होगा आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, उसमें आई होप कि ये सारी चीज़ें ही जो है वो सारी टाइप्स की ट्रांजेक्शन जो है उसके अंदर यूज़ हो रही होंगी. यूजर इंटरफेस डिज़ाइन, एज आई डिस्कस्ड अर्लियर के इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट एंड क्रिटिकल एरिया दैट हैज़ बीन इग्नोर्ड. मतलब पहले तो इसको बहुत इग्नोर किया गया, लेकिन अभी बहुत ज़्यादा काम इसके ऊपर हो रहा है और इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट एक्टिविटी के जी आप अपने जो भी एप्लीकेशन प्रोग्राम्स, कोई रिपोर्ट्स हैं, कोई फॉर्म्स हैं, या कोई भी एप्लीकेशन है, तो मतलब उसका जो इंटरफेस है, जो उसकी अपीयरेंस है, वो बहुत अच्छी होनी चाहिए, अपीलिंग होनी चाहिए, और बहुत सारी और फीचर्स हैं जिनको हमें देखना चाहिए कि उनके अंदर जो है वो क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं. मैं थोड़ा सा क्विकली गो थ्रू करता हूँ कि क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ इसमें हो सकती हैं. जैसे आप देखें कि जी फ़र्ज़ करें आप फॉर्म्स या रिपोर्ट्स बनाते हैं. फॉर्म्स क्या होते हैं, जिसके थ्रू आप डाटा एंट्री कर सकते हैं, और रिपोर्ट्स जिसके ऊपर आप डाटा मुख्तलिफ रिपोर्ट्स या वो जनरेट कर सकते हैं. ठीक है जी, तो पहली बात है जो भी कोई इस किस्म का एप्लीकेशन प्रोग्राम है, चाहे आपका फॉर्म है या रिपोर्ट है, देयर शुड बी अ मीनिंगफुल टाइटल. उसके ऊपर एक मीनिंगफुल टाइटल होना चाहिए जिससे हमें पता चल जाए कि इस फॉर्म का मकसद या इस रिपोर्ट का मकसद क्या है, इसमें किस किस्म का जो है वो हमें अंदाज़ा हो जाना चाहिए. कंप्रिहेंसिबल इंस्ट्रक्शंस, जो भी उसके लिए फिर इंस्ट्रक्शंस आपने प्रोवाइड करनी है यूजर को उसके साथ इंटरेक्ट करने के लिए, दे शुड बी कंप्रिहेंसिबल. लॉजिकल ग्रुपिंग एंड सीक्वेंसिंग ऑफ फील्ड्स, के जो आपके मुख्तलिफ फील्ड्स हैं चाहे वो रिपोर्ट है या फॉर्म के अंदर, तो आपके उनके लॉजिकली उनको ग्रुप करें. ये ना हो कि मसलन आप फर्स्ट नेम एक जगह डाल दिया, लास्ट नेम कहीं और डाल दिया, एंड सो ऑन. मतलब जो भी डाटा उसके अंदर आपने शामिल करना है, जो फील्ड्स या एट्रीब्यूट शामिल करने हैं, कॉलम शामिल करने हैं, आप उन्हें जो है लॉजिकली जो है वो ग्रुप एक में रखें, और सीक्वेंस उनका फिर प्रॉपर, जैसे वही है
कि अब आप फर्स्ट नेम पहले रखें, मोस्ट प्रॉब्ली लॉजिकली ऐसे होना चाहिए, लास्ट नेम बाद में होना चाहिए, और मिडल नेम है तो वो दरमियान में आना चाहिए. लेकिन बाज़ जगह पे जैसे अमेरिका या यूरोप वगैरह में बाज़ वक़्त वो लास्ट नेम को भी, मतलब यूरोप में जैसे ये है कि वो लास्ट नेम को पहले जो है वो प्रेफर करते हैं, क्योंकि उसके वो उसी के बेस के ऊपर वो सारा ज़्यादातर काम करते हैं, तो वो उसको पहले लिखते हैं. लेकिन डिपेंड्स कि जैसी आपकी उधर की रिक्वायरमेंट्स हैं आप उस हवाले से कर सकते हैं. विजुअली अपीलिंग लेआउट ऑफ द फॉर्म और रिपोर्ट, कि मतलब विजुअली जो है ना देखने में खूबसूरत या एक डिसेंट आपका जो है वो नज़र आना चाहिए आपकी, चाहे वो फॉर्म है या रिपोर्ट है. फैमिलियर फील्ड लेबल्स, तो फील्ड के लेबल्स भी आप वही यूज़ करें जो फ्रीक्वेंटली यूज़ हो रहे हैं. मसलन फर्ज करें फर्स्ट नेम था तो फर्स्ट नेम होना चाहिए, लास्ट नेम है तो लास्ट नेम होना चाहिए. जैसे सेक्स अगर आपने यूज़ किया मेल या फीमेल के लिए, तो फिर अब उधर जेंडर ना कर दें फॉर्म में. तो मतलब कोई एक कंसिस्टेंसी रखें, ये ना हो कि एक जगह वही वाले जिससे यूज़र फैमिलियर हो, नहीं तो ई वुड बी कन्फ्यूज कि जी ये क्या है, ये आया कि ये किसी और को तो रिप्रजेंट नहीं कर रहा. कंसिस्टेंट टर्मिनोलॉजी एंड एब्रीविएशन, यू नीड टू बी कंसिस्टेंट कि जी आपकी जो टर्मिनोलॉजी ओवरऑल उस ऑर्गेनाइजेशन में यूज़ हो रही है किसी भी चीज़ के लिए वही वाली आपने यूज़ करनी है. कंसिस्टेंट यूज़ ऑफ कलर्स, अगेन इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप जो कलर स्कीम यूज़ कर रहे हैं वो भी कंसिस्टेंट हो, ये ना हो कि आपने एक जगह पे किसी एक चीज़ को रिप्रेजेंट करने के लिए एक कलर यूज़ किया तो उसी चीज़ को कहीं और रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो उसी तरह का आप यूज़ करें. मतलब आपकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए इस हवाले से. विजिबल स्पेस एंड बाउंड्रीज फॉर डाटा एंट्री फील्ड्स, डाटा एंट्री फॉर्म्स जो होते हैं उसके अंदर आपने डाटा एंट्री करनी होती है, तो मतलब आपकी जो स्पेस होनी चाहिए और बाउंड्रीज जो है वो क्लियरली आइडेंटिफाइड होनी चाहिए. कन्वीनियंट कर्सर मूवमेंट, कि मसलन अगर आपकी मल्टीपल फील्ड्स हैं तो आपका कर्सर जो है वो सीक्वेंस में खुद ही जब आप एक फील्ड को एंटर कर लें तो वो अगले पे चला जाए, एंड सो ऑन. और इसी तरह आप जो है बैकवर्ड कीज पे भी आप जाते हैं तो वो आपको ऊपर ले जाए. तो मतलब आप कर्सर मूवमेंट को प्रॉपरली फॉर्म्स में आपको कंट्रोल करना चाहिए. एरर करेक्शन फॉर इंडिविजुअल करेक्टर्स एंड एंटायर फील्ड्स, के मसलन फ़र्ज़ करें आप एक एट्रीब्यूट अपना नाम एंटर कर रहा है एक यूज़र जब उस नेम की फील्ड में, तो उसने अगर एक करेक्टर गलत हो गया तो वो एरो की के थ्रू जो है उसके पास अगर वो बैक स्पेस प्रेस करता है तो वो करेक्टर ख़त्म हो जाए, या अगर वो पूरी फील्ड को सिलेक्ट करके डिलीट करना चाहता है, मतलब उसमें करेक्शन करना चाहता है, तो मतलब वो प्रॉपरली आपके फॉर्म या उस एप्लीकेशन प्रोग्राम के अंदर ये फैसिलिटी होनी चाहिए. एरर मैसेजेस फॉर अनएक्सेप्टेबल वैल्यूज़, मसलन फ़र्ज़ करें जी कि एक एट्रीब्यूट है आपका डेट का और उसके अंदर कोई बंदा टेक्स्ट डाल देता है, ठीक है, तो अब प्रॉपरली ना जो है वो एरर मैसेज डिस्प्ले होना चाहिए जिसमें आपने प्रॉपरली कन्वे किया उस यूज़र को कि जी यू कैन ओनली एंटर डेट इन दिस फील्ड, और डेट का फॉर्मेट भी अगर कोई स्पेसिफिक आपने फॉलो किया है तो यू शुड इंक्लूड दैट डेट फॉर्मेट इन दैट एरर मैसेज. इसी तरह मिसाल के तौर पे आप फ़र्ज़ करो मार्क्स की फील्ड है, जैसे मैं आपको पहले भी डिस्कस किया था ये कॉन्स्टेंट है कि जी आपके मार्क्स 0 और 100 के दरमियान हो सकते हैं, तो मतलब कोई बंदा 100 से ज़्यादा वैल्यू अगर वो एंटर करता है तो देर शुड बी एन एरर मैसेज और उसमें प्रॉपरली कन्वे किया गया होगा यू कैन एंटर अ वैल्यू बिटवीन 0 एंड 100. इसी तरह ऑप्शनल फील्ड्स मार्क्ड क्लियरली, आपको डिफाइन अपने फॉर्म के अंदर या एप्लीकेशन प्रोग्राम के अंदर यू शुड क्लियरली डिफ्रेंशिएट बिटवीन मैंडेटरी फील्ड और ऑप्शनल फील्ड. तो मतलब आपको डिफ्रेंशिएशन आपने दी हुई हो कि जी कौन सी ऐसी फील्ड्स हैं जो आपने मस्ट प्रोवाइड करनी है जिनके लिए वैल्यूज, और कौन सी ऐसी हैं जो आपकी ऑप्शनल हैं. एक्सप्लेनेटरी मैसेज फॉर फील्ड्स के जी आप फील्ड्स के लिए भी कि उसमें क्या डाटा आएगा, तो यू कैन इंक्लूड दोज मैसेजेस विद इन आपके जो टेक्स्ट एरिया उसी के अंदर ही भी कर सकते हैं. और कंप्लीशन सिग्नल, अब कंप्लीशन सिग्नल ऑटोमेटिक नहीं होना चाहिए कि मसलन आपने आप यूज़र कंफर्म करे कि जी सबमिट हो जैसे या फिनिश या वट एवर जो भी, कि मसलन जब आपका वो फॉर्म है तो आप सेव का बटन हो तो जब एक कंप्लीशन आपको फिर एक सिग्नल मिल जाए, एक कन्फर्मेशन मिल जाए कि योर एक्टिविटी हैज़ बिन परफॉर्म सक्सेसफुली, और अगर नहीं हो रही तो वो देर शुड बी एन अप्रोप्रिएट मैसेज. तो मतलब ये यूज़र इंटरफेस जब भी आप किसी भी एप्लीकेशन के लिए, रिपोर्ट के लिए, फॉर्म के लिए कर रहे हैं तो देन यू शुड कंसिडर ऑल दीज गाइडलाइंस, और इनके मुताबिक जो है आपको अपना जो है वो डिज़ाइन करना चाहिए यूज़र इंटरफेस. डियर स्टूडेंट्स, हमने जो है डेटाबेस का सिस्टम डेवलपमेंट लाइफ साइकिल और उसके मुख्तलिफ फेजेस को हम बड़ी
जो है डिटेल से डिस्कस कर रहे हैं। तो अभी तक हमने रिक्वायरमेंट्स कलेक्शन एंड एनालिसिस, डेटाबेस डिज़ाइन, फिर आज हमने डेटाबेस डिज़ाइन के अंदर फर्दर जो है वो देखा कि उसमें किस तरह कंसेप्चुअल डिज़ाइन है, लॉजिकल डेटाबेस डिज़ाइन है और फिज़िकल डेटाबेस डिज़ाइन, और फिर उसके बाद हमने एप्लीकेशन डिज़ाइन को भी कवर किया। तो आज की अगर हम समरी देखें तो आज हमने ये सारी चीज़ें कवर की। तो एप्लीकेशन डिज़ाइन के अंदर फर्दर फिर हमने देखा कि हम कैसे ट्रांजैक्शन डिज़ाइन जो है वो डिफाइन करते हैं, और जो हमारा यूज़र इंटरफेस डिज़ाइन है, मतलब जो एप्लीकेशन प्रोग्राम्स या फॉर्म्स या रिपोर्ट्स हमने जिन जो है डेवलप करनी होंगी उनके लिए किन रिकमेंडेशंस, क्या क्या रिकमेंडेशंस हैं, क्या क्या गाइडलाइंस हैं, हम उनको भी हमने बड़ी डिटेल के साथ देखा। तो आज का लेक्चर हम यहाँ पे ख़त्म करते हैं, इंशाल्लाह अगले लेक्चर के साथ फिर दोबारा हाज़िर होंगे। अस्सलामुअलैकुम।